हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। टुडे वी विल लर्न अबाउट साउंड ऑफ ई। आज हम ई साउंड्स के वर्ड्स को पढ़ेंगे। ओके, तो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट लेटर जेट साउंड्स ज ए ट जेट। यहाँ पे ई का साउंड कैसे आया? ए आया। ई के 3 साउंड्स हमको वर्ड्स में सुनाई देते हैं। कहीं पे छोटी ई, कहीं पे बड़ी ई और कहीं पे ए का साउंड्स। ओके, तो यहाँ पे ज ए ट जेट। ब बेड साउंड्स ब ए ड बेड। नेट न ए ड नेट। रेड र ए ड रेड। मैन म ए न मैन। नेक्स्ट एग ए ग ग एग। वेट कीप 10 सी। हैन ही। अब यहाँ पे हम ही यानी पे ह ई, यहाँ पे बड़ी ई का साउंड ही। हैन बड़ी ई का साउंड डैन बी। नेक्स्ट एलिफेंट अर्थ एनवलप एल्बो एस्ट्रा इंटर इंट्री। यहाँ पे ई का साउंड ई, छोटी ई इंट्री। एलाइट एग्ज़ाम साउंड्स यहाँ पे ई का साउंड, छोटी ई का साउंड एग्ज़ाम। हेल्ड लेफ्ट लेफ्ट। नेक्स्ट 11 साउंड्स ई 11 इंग्लिश। एग्जाम्पल वीक वीक। हेल्प बेल्ट सेल्फ डेस्क मेल्ट डेंट। नेक्स्ट वेट कैप्ट लेग रेंट साउंड्स र ए न ट रेंट। सेट टेंट टेल बेल आई नेस्ट लेड bend ted lend let mend p send del west or fell. Thank you children. I hope all did words are clear to you. If enjoy this video, please like, share and subscribe my channel. Thank you for watching my channel.